काशी जी प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर काशी प्लीज़ पिक अप द कॉल। काशी जी किसी ने आपको दिल से याद किया है, अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। मिस्टर काशी प्लीज़ पिक अप द कॉल। काशी जी कोई आपको दिल से याद कर रहा है, आपसे बहुत ज़रूरी काम है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। काशी जी थोड़ा सा टाइम निकाल कर उसका कॉल उठाएं और बात करें। मिस्टर काशी प्लीज़ पिक अप द कॉल। काशी जी प्लीज़ अपना कॉल उठाएं।